गाइस, तो वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो अभी रात के बज रहे हैं 11:40। ठीक है, 11:40 हो रही है और मैंने अभी इंस्टाग्राम स्क्रॉल कर रही थी तो मुझे 4 से 5, 6, 7 कमेंट देख लिए। व्लॉग कब आएगा, नेक्स्ट वीडियो कब आएगी। तो मैंने सोचा कि मेरे को ऐसा तो टाइम लगेगा नहीं, तो मैं स्टार्ट कर देती हूँ और मैं रिकॉर्ड करती रहूँगी। तो अभी मैं आपको बताती हूँ, ये पीछे हमारी जनता सोई हुई है। चुप रहना, ठीक है। आप कैसे बोलोगे, आप तो चुप ही रहोगे, ठीक है। तो यहाँ पीछे खिलाना भी इग्नोर कर देना। तो अभी मैं सो जाती हूँ, फिर कल फिर से कंटिन्यू करूँगी, ठीक है गाइस। बाकी बहुत ज़्यादा सॉरी, मैं बड़ा लेट कर दिया, मैं आलसी हो गई बड़ी ज़्यादा। मैं सोचती थी ये तो कैमरे का चक्कर नहीं आ रहा मुझे पकड़ना, है ना। मैं सोचती थी कि कौन वीडियो रिकॉर्ड करे, कौन एडिट करे, फिर कौन पोस्ट करे। बट कोई बात नहीं, आई एम रियली वेरी सॉरी। आपसे आपका भाई जोगेंद्र नहीं, मैं मतलब कि आपसे मैं थोड़ी रेगुलर रहूँगी, डे टू डे अपडेट देती रहूँगी। एवं यार, एवं फालतू की टेंशन ले के अपने दिमाग में मैंने सिस्टम ख़राब किया हुआ था। बट अब जाट डोंट केयर, अब जाट इज़ बैक, ठीक है। फिश जाट का फ़ोन आज टूट जाता है ना। एक बात और बता दूँ, मैं हूँ अभी पंगोली में, पूजी घर हूँ और मैं कल चल जाऊँगी, ठीक है। कल जाऊँगी, फिर आपको मंगलू से मिलाऊँगी, रिद्धू विद्धू से मिलाऊँगी, सबसे मिलाऊँगी। इधर ये 2 लाशें सोई हुई है। अगर ये उठ गई ना, इन्होंने मेरे पे चीखना, गुस्सा नहीं, क्योंकि मैं अपनी वॉल्यूम डाउन नहीं कर रही हूँ। मतलब कि नॉर्मल आवाज़ में बोल रही हूँ, ज़्यादा जोर से भी नहीं बोल रही, ज़्यादा धीरे भी नहीं बोल रही। और मुझे नींद तो आ नहीं रही। वो सावन का महीना चल रहा है और मैंने मेहंदी लगाई थी, मेरे को मेहंदी नहीं चढ़ी क्योंकि मुझे कोई प्यार नहीं करता। तो मैनू प्यार नहीं करता यार, क्योंकि मैंने 2 मिनट में तोड़ दी थी, तो चढ़ेगी कैसे। तो देखो क्या करना है, अगर आपको लड़ाई करनी है तो आप क्या करो, मेहंदी लगाओ, है ना। लड़कियाँ मेहंदी लगाओ, 2 मिनट में धो दो, फिर बोलो तो मैनू प्यार नहीं करता, फिर लड़ाई कर लो। मजाक कर रही हूँ यार, मेरी मम्मा देखी, मम्मा कहते तेरा प्यार मैं करावा तेरा प्यार। मम्मा ने टीवी में लगा के देखना है। गाइस, मैं अपनी जान रिस्क पे लेते हुए इनके पीछे बैठने लगी हूँ। ये तो जिंदा रही तो मैं फिर से स्टोरी डाल दूंगी, जे नहीं फिर रब रखा। जय श्री राम। बैठू, देख ले, मेरा रिश्ता भी नहीं हुआ अभी। चलो चलो, हाँ मैं कैमरा ऑन रखती हूँ क्योंकि कैमरा मैन नेवर डाइज। बल्ले चलो, गाइस बाय, जिंदा ही रहूंगी, ठीक है। आपको क्यों लगता है मुझे अपनी बहन पे भरोसा नहीं है ऐसे। तो गाइस ये अगला दिन है और मुझे कुछ देख ना रहा हूँ, बस ये डर लग रहा है। तो ये नेक्स्ट मॉर्निंग है, आज मैं इंस्टीट्यूट आ गई हूँ। टाइम कितना हो गया, 9:30 हो रहे होंगे। आज मेरे टेस्ट है, फिर मैं इंस्टीट्यूट से आके आपसे मिलती हूँ। ओके बाय गाइस। गाइस मैं इंस्टीट्यूट से फ्री हो गई एंड अब मेरे पास कोई स्कूटी नहीं थी तो मैं पैदल यहाँ तक आई हूँ। आइसक्रीम खा लेती हूँ, तब तक जुकाम बहुत ज़्यादा हो गया। थैंक यू। मम्मा का वेट कर रही हूँ, देन मैं चल जाऊँगी। और जो लड़का मैं बताने के लिए बोल रही थी वो यहाँ पे राइट नाउ अभी तो नहीं है। अभी मुझे नहीं पता कि मुझे मम्मा का कितना वेट करना पड़ेगा, ठीक है। गाइस मैं घर पहुंच गई हूँ। आप हमारे बेड़े में गद्दे गुद्दे देख लो, ये दीदी ने बीच में बिस्तर गीला कर दिया था। तो गाइस मैंने चंगा व्लॉग बनाना शुरू किया। मुझे बहुत ज़्यादा जुकाम हो गया है, मुझे सुबह से था, ऊपर से मैंने आइसक्रीम खा ली रुक के, क्योंकि मेरे पास तब ओनली 10 रुपये थे। क्योंकि मेरा काम ख़राब हो गया, मेरे पैसे गुम हो गए थोड़े थोड़े, फिर मेरे पास पूरे थोड़े से 10 रुपये थे। फिर यार मैं क्या करती हूँ, तो वेट कर रही थी तो मैं उस ठेले पे रुक के आइसक्रीम खा ली मैंने, शारी के चक्कर में। अब मेरी शारी निकल रही है। मैं साइनस की मरीज हूँ, मुझे साइनस की प्रॉब्लम है, मुझे ये जेनेटिक है, मेरे दादू से मिला हुआ मुझे ये जुकाम।
लोगों को पुश्तैनी हार मिलते हैं, जमीनें मिलती है, मुझे पुश्तैनी जुकाम मिला हुआ है, ठीक है। वो मुझे अब रखना पड़ेगा, इसका कोई सोल्यूशन नहीं है। डॉक्टर्स ने बोला कि दवाई खाओगे तो ठीक है, नहीं खाओगे तो फिर आपका ये हाल है। अब बंदा कितनी की दवाई खाए, अब यही है। व्लॉग बनाना तो शुरू किया है। अब देखो आप मेरी आंखें देख सकते हो, तो बस ये सिस्टम है। अब चलते हैं घर की तरफ, घर जाना अभी मैंने ओके कही। तो गाइस मैं रिद्धि का बैग हेलो गाइस, इसका ना नाक देख लो, बता दिया बनी हुई है, मॉडल है। नाक पूरा इसका लाल हो गया से, जुकाम है यार, जुकाम। ये अब लोगों को पता चल जाएगा क्या कि मैं बीमार हूँ। बीमार है तो दवाई भेज देंगे, बोला से पैसे भेजो, दवाई हम इधर से ले लेंगे, हमारे यहाँ डॉक्टर इधर। हाय दवाई भेजा देगी। बूजी पहले बोलती थी तू किसके सिर लगेगी, फोटो में देख के तुझे कोई पसंद कर लेगा, फिर बेचारा बाद में रोएगा कि उसको पता चलेगा कि इतनी बीमारियों की मशीन आ रही है, उसके सिर पड़ रही है। तो गाइस मैं घर पहुंच गई हूँ, एंड घर पहुंच के भी आपको कुछ दिखाती हूँ। ये मम्मा की बच्चा पार्टी आ गई है, ये अभी इतनी ज़्यादा ही वो कर लिया है। वैसे आज मैं पढ़ाऊंगी इनको। चलो अपना नाम बताओ। ए नवी, अब अपना नाम बताओ। My name is Nitika Thakur. ये सबके अलग अलग नाम है, तू तो सिया थी यार, वो अपना ओ शिवरदानी। चुप, वो हमारी माजी आई। लोग कैसे पकड़ू, इधर आओ, क्या करना, इधर आओ। नंगे सिर की मैं चुप। तो बोलो हेलो गाइस, मैं माजी आई, माजी काढ़ा बना दो, मेरे को बड़ा जुकाम है। अच्छा ते क्यों जुकाम नहीं आंदा आदा रंदा है। आपको पसीना क्यों पड़ा, लाइट नहीं है? लाइट नहीं है, उठे बैठे ना, हवा नहीं चला रही। ठीक पांडे मांजा दी मैंने, ठीक है। सवेरे ये देखा है चलो हाय कर दो। मैं आ रही हूँ। तो गाइज मैं अभी इनसे पूछूंगी इनकी इंट्रोडक्शन। चल साइड हो, इनसे इंट्रोडक्शन लूंगी। इनकी टीचर अभी बिजी है। चल अमित खड़ा हो, बताओ माई सेल्फ सुनाओ मुझे। मैंने अब चलो नगरोटा शहर आगे। अच्छा रिवील है, अपना होम टाउन बता दिया, कहता रिवील हो जाएगा। वाह अच्छा वाह, मैं मेरी फील्डिंग सेट करा। ओए खड़ा हो, पहले मुझे बता तूने मेरे से बदतमीजी हुई थी। अच्छा कहती जब न्यू आया था। अब वो पता नहीं है मैं कौन हूँ, नहीं पता आपको ये नहीं पता है कौन है? एक पटाखे में सेट करूँ इसको मैं। क्या लेके आएगा गंडासा? मेरे हाथ ही काफी है। क्या कौन सी? अच्छा मार मार के मोर बना दूंगी। फिर से बोलना, बच जाएगी। आपकी भाषा सुन के वैसे कट जाएगी। देखो इसमें इसमें मैं वीडियो बना रही हूँ, वीडियो बन रही है। ट्यूशन में बच्चों की भी वीडियो बनाई मैंने, सबकी वीडियो बनाई। अभी आपकी बना रही हूँ, ब्लॉग है। ये मंगलू की जिम्मेवारी इनकी है, मंगलू का ध्यान ये रखती है, ये मंगलू की माजी। बताओ भाई मंगलू ठीक है? बहुत ठीक है, बड़ी खराब हो गई जब। क्या करती है बताओ, क्यों खराब है? भागती बहुत है, हाथ में आती फिर। बहुत लाड प्यार से पाली है तो वो बहुत भागती है। उसको लस्सियाँ पिला के मिल्खा सिंह बना दिया।
यार सोना माजी 1 केजी दूध पीती है हाँ ते लस्सी 2 बाल्टियां पीती है रोज। इतना कोई बंदा नहीं पीता होगा जितनी मेरी मंगलू कर देती है। हाँ। तभी भूखी रहती है। अब मैं आपको बताती हूँ, मंगलू को आप खेत में बांध दोगे ना घास चुगने के लिए, जितनी मर्जी बार जाके देखोगे मंगलू खा ही रही होगी, कभी थकती नहीं है, खाती जाती है खाती जाती है खाती जाती है। और फिर जब उसको लाते हैं खेत से फिर वो दौड़ जाती है, फिर हाथ नहीं आती तरीटती है हम सबको। डैडी को गिरा दिया हुआ है हैं? और परसों इतना लगी गिरा दिया था ना, अब दौड़ गई तो डैडी गिर पड़ी फिर सब लाई बड़ी खराब हो गई। अभी क्लास लग रही है गाइस। दीदी तो मंगलू में देखती हूँ, मंगलू के लिए कुछ ले आया खाना खुना। ये हमारा मंगलू है, मेरा पिद्दू है, ये ले मेरा पुत्र मैं कुकड़ी। तो गाइस हमारे मंगलू बैठे बैठे खा रही है। मुझे रात को बोल रही हूँ मैं बीमार हो गई थी, मैं सो के थी, फिर मैं अब उठी हूँ तो अब मैं ये काम कर रही हूँ। तो हमारे घर आ रहे हैं गेस्ट, अभी मेरे मामू आ रहे हैं, मामी और उनके बच्चे वो आएंगे, मैं उनसे भी मिलाऊंगी। चलो गाइस मंगलू ने ये चटम कर दिया है, चटम। मंगलू सो दिखा चावल बस मंगलू। गाइस मंगलू पूकी मंगलू बन गया है। थप्पड़ मारना मंगलू मैंने सदाई। ये ना सच बोल रही हूँ, बड़ी लाड प्यार से रखी है मैंने, तो बिगड़ गई है। चुप। तभी हम घर की तरफ चलते हैं। इसकी बाल्टी ढूंढूंगी, हमारे घर में बाल्टियां देख लो आप, सारी एशियन पेंट्स वगैरह की बाल्टियां हैं। और हमने तो बाल्टी काट के हमने तो इसमें पौधे भी लगा दिए हैं। मिडिल क्लास, गरीबी ऑन पीक। चलो मैं इस बाल्टी में डाल देती, इसमें पी लेगी ना, डांट ना पड़ जाए मुझे बस। लो गाइस चलते हैं मंगलू की तरफ। मंगलू बहुत यार रात बहुत हो गई, नीरा बहुत है। मंगलू इसमें खड़ा ही है, इसको पता था मैंने आना है। ये देख तो रात। चलो लाडू बाय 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 दे बाय। तो चलो गाइस चलते हैं हम। यार रास्ता थोड़ा सिस्टम खराब है क्योंकि बरसात का मौसम है और उधर से बहुत ज़्यादा घास में आ जाते स्नेक्स में, फिर आते हैं हमारे पास बिच्छू, तो सब कुछ आ जाते हैं, कन खजूरे, डड्डू, कुतड़े, सब कुछ है ना। अभी फिर भी जट डरता नहीं है, जट का बच्चा वहाँ पे सो गया है। ये लूडी हमारी सो गई है। माहौल एकदम सेट है। मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ, चलो ये देखो गाइस, ये देखो मैं चिब्बी लग रही हूँ जैसे तवा मारे मेरे मुंह पे। रिद्धि देखो और राधिका देखो, और मैं इसी की तरफ जाऊंगी। ये मेरे मम्मा पापा है, मम्मा पापा, वो मेरे डैडी। यार माँ जी की फोटो अच्छी नहीं ली पापा ने, पर कुछ भी डाल दिया। टीविंग माँ जी है और ये हमारा टीविंग क्या बोलते हैं इसको, टीवी पैनल है, टीवी पैनल ही बोल देंगे। इसे तू ही ना हमारे घर में लाइट ही नहीं ऑन करते, कहते टिड्डू आ जाते हैं। मेरा काम खराब होने लगा फिर से। क्या है? चलो ठीक है गाइस, फिर रिकॉर्ड करती हूँ। ओके चलो हम वीडियो ऑन करते हैं। तो गाइस ये मेरे डैडी है। हेलो गाइस, तो परोठे आगे है, ये है मेरे मामू की बेटी। तो ये जो फूड है ये कहता कि प्रिया फोटो खींची है। इसके दांत थोड़े से बाल, कोई भी डेंटल का वो देख रहा है तो प्लीज सपोर्ट करें। चलो अब इंट्रोडक्शन दो। माय नेम इज खाना।
My name is Manvi Rajput. My name is Nax. तो गाइज यहाँ पे हम लोग खत्म करते हैं और हम सारे सोने लगे हैं। कल हम कहीं जाएंगे घूमने, तो फिर कल नेक्स्ट न्यू व्लॉग से शुरू करेंगे। ये यहाँ पे खत्म करते हैं ये हम हमारे लोग। बौने बच्चे हैं, ये गद्दे को पटड़ी गाइस। No guys. पटाखे हैं ना मेरे। ठीक है गाइस, तो Bye अब guys. अगले व्लॉग में हम बताएंगे हम कहाँ जा रहे हैं। ओके बाय। Bye.